सुदामा का जिक्र करया। सजनों, सुदामा का टोटा न्यू नहीं था, सुदामा का टोटा आने का भी कोई कारण था। आज सारे कलाकार उसका टोटा गागा का जो आवाज दिया, टोटा किसके नहीं आता, उसका टोटा सब तो पली ठाव है। उसका टोटा क्यों आया था ये किसी को नहीं पता। बताते हैं पिछले जन्म में सुदामा भृगु ऋषि था। भृगु ऋषि की शादी एक ऋषि की लड़की पोलमा के साथ हुई थी और वो जंगल में रहता था। और जब जंगल में वो बाहर चला गया और उसके आश्रम पे कोई नहीं था, अकेले वो पोलमा देवी थी। बताते वहां से कोई राक्षस गुजर रहा था, वो राक्षस उस पोलमा को उठा ले गया। उस समय वो जब भृगु ऋषि जी वापस आए